Good morning, students. Today is our third session of input tax credit, and we were studying relevant provisions related to tax paid on input, oblique input, service, oblique capital goods, how to get credit of those taxes paid at the time of input. Basically, a registered person can take input tax credit of tax paid on input, input service, or capital goods. There are some conditions that it has to be related for business, right? If you purchase any input and you use it for your self-consumption, in that case, you cannot get input tax credit, right? So there was a lot of conditions that we studied in the last case, right? So let me just quickly take you through those conditions. Every registered person will get input tax credit. Goods services to be used for business purpose, for non-business purpose, and exempted supply, you don't get input tax credit. Then there are certain conditions which needs to be fulfilled. You are in possession of a tax invoice, you have received the goods, the supplier has paid the input tax, right? And you have furnished return under section 39. So these were the four conditions. Sometimes you find that there are fake invoices, bogus invoices, on the basis of which input tax credit is taken. So in order to exercise control over those such bogus invoices, in GST R1, the supplier needs to mention that invoice so that automatically it gets auto-populated in my 2A, 2B, right? And if invoices are not yet uploaded, then in that case, I cannot get credit, and the balance, the amount of credit which I haven't got now, that I can get provided the supplier furnishes those invoices at some time point of time in future. तो उसमें कुछ कुछ conditions था, हमने देखा था कि जितना already GST R1 में reflect कर रहा है उसका plus 10% I can claim, right? So these were the conditions, and we had seen quite a few number of examples on these, right? Further हमने देखा कि अगर recipient जो भी input या input service या capital goods receive किया उसका अगर payment नहीं करता है within 180 days from the date of invoice, in that case, whatever credit he has availed, that will be added back to his output tax liability. And uspe usko interest then at the rate 18%. Agar lot mein receive hoga, to jab tak final lot mil nahi jata, tab tak aap credit nahi le sakte hain, right? Ye condition maine aapko pehle explain kar diya hai. Agar aap capital goods mein input tax credit claim karna chahte hain, aur uspe agar aapne kai bar kya hota hai, tax amount ko hum log cost mein add kar dete hain, and we claim depreciation on that. So in that case, I cannot get input tax credit. मेरे को रिटर्न टाइमली सबमिट करना पड़ेगा, अदरवाइज आई एम नॉट गोइंग टू गेट इनपुट टैक्स क्रेडिट. देर आर टाइम लिमिट फॉर अवेलिंग इनपुट टैक्स क्रेडिट, दैट आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड यू. फर्दर वी हैव सीन बिजनेस सप्लाई रिलेटेड होना चाहिए, बिजनेस से रिलेटेड होना चाहिए और टैक्सेबल होना चाहिए. एग्जेम्प्टेड कैटेगरी का होगा या नॉन बिजनेस पर्पज होगा तो उसका आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा. देन सडन नोटिफाइड सप्लाईज है जिसपे आपको क्रेडिट नहीं मिलता, उसको अपने ब्लॉक क्रेडिट बोलते हैं. तो ये यहाँ तक तो हमने फर्स्ट सेशन में पढ़ा था. सेकेंड सेशन में हमने अपोर्शनमेंट ऑफ क्रेडिट ऑब्लिक ब्लॉक क्रेडिट सीखा, राइट? तो इसमें हमारा पूरा एनालिसिस था, वी वेर नॉट स्टडिंग फ्रॉम हियर, हम लोग एनालिसिस से कर रहे थे. रूल्स वगैरह प्रिस्क्राइब्ड हैं, वी हैव डन लॉट ऑफ एग्जाम्पल्स थ्रू विच वी हैव ट्राई टू अंडरस्टैंड. सो बेसिकली बिजनेस रिलेटेड होना चाहिए और टैक्सेबल होना चाहिए. अब कॉमन इनपुट का कैसे लेंगे? कॉमन इनपुट को आपको अपोर्शनमेंट करना पड़ेगा. उसका स्टेप वन था कि सबसे पहले आप देखेंगे टोटल इनपुट टैक्स क्रेडिट कितना है. टोटल इनपुट टैक्स आ गया, इसमें से आप नॉन बिजनेस वाला माइनस कर देंगे बिकॉज इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा. एग्जेम्प्टेड सप्लाई का भी आपको नहीं मिलेगा. नोटिफाइड सप्लाई मतलब ब्लॉक क्रेडिट, इसका भी नहीं मिलता है. फिर उसमें से आप जो एक्सक्लूसिवली फॉर टैक्सेबल सप्लाई है, जो इनपुट एक्सक्लूसिवली फॉर टैक्सेबल सप्लाई है इंक्लूडिंग जीरो रेटेड, रेट जीरो होने के कारण आउटपुट टैक्स जीरो है, बट उसका क्रेडिट आप लोगों को मिल जाएगा. सो ये कॉमन आ गया C2. अब C2 में से अपने को एग्जेम्प्टेड सप्लाई निकालना है, राइट? तो ये हमने देखा था C2 में से पहले हमने को exempted supply निकालना है, that is D1. Basically it's total turnover, exempted supply upon total turnover into common credit.
डी वन आ गया राइट. नाउ एग्जेम्प्टेड सप्लाई में क्या क्या लेना है अपने को मालूम है, रिवर्स चार्ज लेना है, ये सब चीज लेना है. एग्जेम्प्टेड सप्लाई में शेड्यूल थ्री नहीं लेना है राइट. ये सब चीज़ नहीं लेना है अपने को. अच्छा, टैक्सेस एक्सक्लूड करके लेना है जब भी आप टर्नओवर कैलकुलेट करते हैं. सो कॉमन क्रेडिट और यहाँ पे एग्जेम्प्टेड सप्लाई 3 करोड़ का है, टोटल टर्नओवर 5 करोड़ का है, तो उसमें से 69,000 इज रिवर्सल. कई बार नॉन बिजनेस पर्पस में भी बहुत सारा गुड्स यूज होता है, तो दे आर टेकन 5% ऑफ कॉमन क्रेडिट. तो सी टू में से डी वन डी टू माइनस कर देंगे तो अपना सी थ्री आ जाएगा, दैट इज एलिजिबल क्रेडिट आ जाएगा. राइट. अगर आप क्रेडिट कम लिए हैं तो आप और अवेल कर लीजिए, अगर आप ज़्यादा किए हैं तो उसका रिवर्स हो जाएगा, 18% का इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा डिफरेंशियल पे. राइट. तो ये सब कॉमन सी बातें हैं, हमने ऑलरेडी इसको डिस्कस कर लिया है. डी वन इज एग्जेम्प्टेड सप्लाई, डी टू इज नॉन बिजनेस, मतलब इसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा तो ये रिवर्स करना है. इतना टोटल रिवर्सल है और इतना आप कर चुके हैं राइट. सितंबर के पहले पहले आपको रिवर्स करना है और आपको फॉर 1 अप्रैल से लेके, जैसे हमारा हमने आपको बताया 234 ABC में भी ऐसा ही है कि शॉर्टफॉल पे आपको 234 ABC का इंटरेस्ट देना पड़ता है. और अगर रिवर्सल ज़्यादा हो गया है क्रेडिट का तो बाकी का क्रेडिट आपको मिल जाएगा, उसके पहले पहले आपको लेना पड़ेगा. अभी हम लोग और रूल पढ़ेंगे, अभी हम लोग 42 पढ़ा था, दैट वाज रिलेटेड टू इनपुट इनपुट सर्विस. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी रूल 43 जो हमारा कैपिटल गुड से रिलेटेड है. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप क्या बोल रहा है, एकदम क्लियर है, सिंस वी हैव ऑलरेडी डन सो वी नो हाउ टू डू इट. मोटा मोटी एक आइडिया हमारे पास में है कि किस तरीके से हम लोगों को करना है. सो ये हमारा थर्ड सेशन का है. इसको करने के बाद हम लोग दो चार प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी करेंगे सो दैट इट बिकम्स इजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड. Rule 43 provides the methodology for apportionment of ITC on capital goods and reversal of ineligible credit as follows. सबसे पहले अपने को common credit निकालना है on capital goods as under. तो अपने को देखना है exclusively जो capital goods exempted supply में use हुआ है चाहे non-business supply में use हुआ है. Non-business purpose में जो exclusively use हुआ है और exempted supply में जो use हुआ है, क्योंकि इसका अपने को credit नहीं मिलेगा, इसको identify करना है. अभी अपने को उन कैपिटल गुड्स का इनपुट निकालना है जो टैक्सेबल सप्लाई में यूज हुआ है राइट. इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में आपको ये चीज दिखाई देगा. ठीक है, तो ये हो गया एग्जेम्प्टेड नॉन बिजनेस, ये हो गया टैक्सेबल बिजनेस पर्पस. अभी अपना थर्ड स्टेप में क्या बोला है, आइडेंटिफाई करो इनपुट ऑन कैपिटल गुड्स नॉट कवर्ड अंडर 1 और 2 अबव, कॉमनली जो यूज हुआ है उसको ए से डिनोट करो. अच्छा, कैपिटल गुड्स का यूजफुल लाइफ 5 साल माना जाएगा,
ठीक है, तो अपने को पहले टोटल इनपुट टैक्स निकाल के ये 1 2 माइनस करेंगे तो अपना 3 आ जाएगा, ऐसा ही तो होगा। अभी कई बार क्या होता है हमारा नॉन बिजनेस पर्पस में होता है लेकिन वो कॉमन में आ गया है, इस टाइप का होगा, तो उसमें क्या करना है अपने को, देखो क्या लिखा है, चेंज फ्रॉम एक्सक्लूसिव यूज फॉर नॉन बिजनेस ऑब्लिक एग्जेम्प्टेड सप्लाई टू कॉमन यूज। ये कैपिटल गुड्स पहले एग्जेम्प्टेड सप्लाई या नॉन बिजनेस पर्पस में यूज होता था बट अभी कॉमन में आ गया है। वेयर कैपिटल गुड्स विच वेयर इनिशियली कवर्ड अंडर वन, वन मतलब ये हो गया एग्जेम्प्टेड ऑब्लिक नॉन बिजनेस, इसको अगर 1 से 3 में लाएंगे, सब्सिक्वेंटली गॉट कवर्ड अंडर 3 कॉमन, 3 इज कॉमन, ये हो गया एक्सक्लूसिवली फॉर नॉन बिजनेस पर्पस ऑब्लिक एग्जेम्प्टेड सप्लाई, ये हो गया एक्सक्लूसिवली फॉर टैक्सेबल सप्लाई, और ये हो गया कॉमन। ठीक है, अच्छा तो इसमें क्या होगा, ये है तुम्हारा नॉन बिजनेस पर्पस से एग्जेम्प्टेड सप्लाई से कन्वर्ट होके कॉमन में आया है, तो जितना दिन ये एसेट नॉन बिजनेस पर्पस एग्जेम्प्टेड सप्लाई में यूज हुआ है, राइट, उसका तो क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा, तो वहां पे क्या बोल रहा है, इन एलिजिबल क्रेडिट निकालो ड्यूरिंग विच सच कैपिटल गुड्स वेयर यूज फॉर नॉन बिजनेस ऑब्लिक एग्जेम्प्टेड एट द रेट 5% पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ। ठीक है, 5% पर क्वार्टर और पार्ट देयर ऑफ एंड डिनोट द सेम एज TIE इनएलिजिबल एट सच TIE टू आउटपुट टैक्स लेवी, बिकॉज इसका तो नहीं मिलेगा ना आपको, ऑफ द टैक्स पीरियड इन विच क्रेडिट ऑन सच कैपिटल गुड्स इज क्लेम्ड। ठीक है, बेसिक के बाद प्रोविजंस देख लो, फिर हम लोग जब इसको प्रैक्टिकली करेंगे तो हम लोगों को और बेटर वे में समझ में आएगा। जो भी इलेक्ट्रॉनिकल लेजर में है कॉमन इनपुट का उसको ऐड कर लो तो हमारा TC आ जाएगा, इतना क्रेडिट अपने को मिलेगा कॉमन क्रेडिट, ऐड टुगेदर द अमाउंट ऑफ ए क्रेडिटेड टू इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर इन रेस्पेक्ट ऑफ कॉमन कैपिटल गुड्स हुज यूजफुल लाइफ रिमेन्स, जो एसेट मौजूद है जिसका 5 साल के लाइफ के अंडर में है ड्यूरिंग द टैक्स पेड टू अराइव एट कॉमन क्रेडिट TC। ठीक है, अभी ये टैक्सेबल सप्लाई से आ गया है कॉमन इनपुट में, चेंज फ्रॉम एक्सक्लूसिवली यूज फॉर टैक्सेबल इंक्लूडिंग जीरो रेटेड सप्लाई टू कॉमन यूज, वेयर कैपिटल गुड्स विच वेयर इनिशियली कवर्ड अंडर 2 गॉट सब्सिक्वेंटली कवर्ड अंडर 3, एड इनपुट टैक्स क्लेम्ड। तो जो भी आपने टैक्सेबल का तो आप इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकते हैं, तो जितना आपने लिया उसको TC में ऐड कर दो, अभी 5 साल लाइफ बोला है, ठीक है,
टीएम निकालो, टीसी डिवाइड बाय 60, ठीक है, अभी एग्जेम्प्टेड सप्लाई में जैसे एट्रीब्यूट किया वैसे करना अपन को, वापस से बोला एग्जेम्प्टेड सप्लाई में क्या क्या आएगा, अपने पढ़ चुके हैं सब चीज, अगेन दिस थिंग इज गेटिंग रिपीटेड, टी आई ई हो गया इनएलिजिबल और टी ई हो गया तुम्हारे एग्जेम्प्टेड सप्लाई से रिलेटेड है, इज दैट फाइन? नाउ बैंकिंग बिजनेस के लिए आपके पास में एक्सेप्शनल क्रेडिट है, मतलब दे कैन गो फॉर एन ऑप्शन, ठीक है, तो जैसे वहां पर था हमारा डी वन डी टू, यहाँ पे टी आई ई टी ई है, जो भी है रिवर्सल उसको आप आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी में ऐड कर देंगे, तो बैंकिंग कंपनी के पास में आप 50% क्लेम कर लो, बाकी 50% लैप्स हो जाएगा, नॉन बिजनेस पर्पस का आपको नहीं मिलेगा, अगर डिस्टिंक्ट पर्सन है तो 100% आप क्लेम कर सकते हैं विद इन द सेम एंटिटी, जनरली इंटरेस्ट पे हमारा जीएसटी नहीं है, तो एग्जेम्प्टेड का तो आपको क्रेडिट नहीं मिलता, तो इस केस में क्या होगा, इफ रूल 42-43 अप्लाइड स्ट्रिक्टली सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ आईटीसी ऑफ बैंक एंड एमजीसी विल हैव टू बी रिवर्स्ड और एडेड टू आउटपुट टैक्स लायबिलिटी, तो बैंकिंग और एनबीएफसी को ऑप्शन दिया गया है 50% आप आईटीसी ले लो टू पॉसिबली एनकरेज देम एज दे आर रिक्वायर्ड टू फाइनेंस प्रायोरिटी सेक्टर्स एमएसएमई एंड एग्रीकल्चर, बाकी 50% लैप्स हो जाएगा, तो ये आपको ऑप्शन दिया गया है, राइट? नाउ ब्लॉक क्रेडिट, मतलब देयर आर सम स्पेसिफाइड ट्रांजैक्शंस जिसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा, दैट इज ब्लॉक क्रेडिट, स्मॉल लिस्ट ऑफ आइटम्स स्पेसिफाइड जिसका आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, even though it is used in the course of business still you are not going to get credit,
ठीक है, क्रेडिट इज ब्लॉक्ड, ठीक है, तो ये पूरा लिस्ट है, अपने इस लिस्ट को बाद में देख लेंगे, आप लोग सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा। सो मैं आपको ब्रॉड ब्रॉड एक बार हेडिंग्स बता देता हूँ। मोटर व्हीकल्स, अदर कन्वेंस रिलेटेड सर्विसेज, ठीक है, इट्स अ लॉन्ग लिस्ट। फूड एंड बेवरेज, आउटडोर कैटरिंग, हेल्थ सर्विसेज एंड अदर सर्विसेज, यहाँ पे ये नहीं बोल रहा है कि दी सप्लाई इज एग्जेम्प्ट, इसका क्रेडिट ब्लॉक्ड है, इन सब केसेस में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, सेल्फ कंस्ट्रक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, जिस पे आप कॉम्पोजिशन स्कीम में टैक्स लगता है, बिकॉज दे कैन नॉट कलेक्ट टैक्स फ्रॉम इट्स कस्टमर्स, इनवर्ड सप्लाई रिसीव बाय ए नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन, पर्सनल कंजम्पशन वाला, फ्री सैंपल्स गिफ्ट, क्योंकि नॉन बिजनेस पर्पस हो गया, टैक्सेस पेड इन फ्रॉड केस, डिटेंशन, कॉन्फिस्केशन, इफ इट इज इन वायलेशन ऑफ लॉ, इन दैट केस यू कैन नॉट गेट इनपुट टैक्स क्रेडिट। ठीक है, सो दीज आर द 9 केसेस वेयर द क्रेडिट इज ब्लॉक्ड। इन सब केसेस में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा।
We'll make a list of it and send it to you. Now there are some special circumstances जिसपे अपने को credit differently मिलेगा, right? We are going to study later on. Let us do some practical problems now. Then we have special provisions related to input service distributor. ये सब इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का नोट्स है. देन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट टैक्स, इंटरेस्ट, पेनल्टी एंड अदर अमाउंट्स. Okay, now let us do one problem, that is illustration 2. Please kindly read it once. Now PQR एग्जाम में आपके ऐसा ही क्वेश्चन आएगा 10 मार्क्स का. PQR कंपनी लिमिटेड अ रजिस्टर्ड सप्लायर ऑफ बेंगलुरु कर्नाटका, ठीक है. इज अ मैन्युफैक्चरर ऑफ गुड्स. The company provides the following information pertaining to GST paid on inward supply. Either it has to be of input service or capital goods. Input service or capital goods. Okay. Right. Now, अभी मैंने लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया है
for the life insurance of factory employees as per the policy of the company. हालांकि मेरे पे कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं है. तो बेटा ये वाला जो चीज है ये हमारा ब्लॉक्ड क्रेडिट का लिस्ट में है. दिस इज अंडर ब्लॉक्ड क्रेडिट. मैंने आपको बताया था ना लाइफ इंश्योरेंस. हाँ, अगर ये एम्प्लॉय के लिए एम्प्लॉयर के लिए ऑब्लिगेटरी होता, राइट, इफ देयर इज लीगल ऑब्लिगेशन देन इन दैट केस आई विल गेट द क्रेडिट, अदरवाइज देयर इज नो पॉइंट दैट आई एम गोइंग टू गेट क्रेडिट ऑफ दैट. तो ये सब चीज आपको कहाँ मिलेगा, मैं फिर भी एक बार टाइम लगेगा, आई जस्ट टेक यू टू दैट ब्लॉक क्रेडिट लिस्ट. देखिए, फूड बेवरेज, आउटडोर कैटरिंग, हेल्थ सर्विस एंड अदर सर्विसेज, गुड्स और सर्विसेज ऑन विच क्रेडिट इज ब्लॉक्ड, फूड बेवरेज, आउटडोर कैटरिंग, ब्यूटी ट्रीटमेंट, हेल्थ सर्विस, कॉस्मेटिक एंड प्लास्टिक सर्जरी, लाइफ इंश्योरेंस एंड हेल्थ इंश्योरेंस. देखिए, अंडर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन, तो जब आप ये चीज पढ़ेंगे ना पूरा लिस्ट, बिकॉज देर इज नो पॉइंट इफ आई गो एंड एक्सप्लेनिंग यू दिस लिस्ट, बिकॉज यहां पे सिंपल बता दिया ये सब केसेस में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा. तो लाइफ इंश्योरेंस अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉई के लिए लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया है, तो इस पर एक जीएसटी कॉम्पोनेंट भी है. मैंने बताया था, आप लोगों को पढ़ाया था पहले, जो इंश्योरेंस वाला पार्ट होता है उस पर लगता है, इन्वेस्टमेंट वाला पार्ट पे जीएसटी नहीं है. वो हमको उस समय आपको बताया था वैल्यू ऑफ सप्लाई के केस में. तो सिंस ही इज नॉट अंडर एनी स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन, तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा. लेकिन यहाँ पे कॉलम थ्री क्या बोलता है, अलाउ होगा अगर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है तो. हर जगह लिखा है अगर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है तो होगा. ठीक है, रॉ मेटेरियल परचेस किया जिसका इनवॉइस इज मिसिंग. मैंने आपको बताया था चार कंडीशन है क्लेम करने के लिए, ही इज इन पोजिशन ऑफ इनवॉइस, उसमें चलान इज नॉट अ वैलिड डॉक्यूमेंट, तो आउट नॉट इन पोजिशन तो आई टी सी कैन नॉट बी क्लेम्ड, आई टी सी कैन नॉट बी क्लेम्ड. वो चार कंडीशन, रिमेंबर फोर कंडीशन, ये फोर कंडीशन वाला है. तो आपको ऐसे ही रीजन एक्सप्लेन कर करके बताना है. जीरो रेटेड सप्लाई का मिलता है, रेट जीरो होने के कारण आउटपुट टैक्स नील आता है. आईटीसी कैन बी क्लेम्ड. ठीक है, अभी मैं आपको वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का भी लेके जाता हूँ. वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में आपने बताया था ना ब्लॉक क्रेडिट है, लेकिन वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में वही पार्ट ब्लॉक क्रेडिट होगा जो आपने बुक्स में आपने जिसको कैपिटलाइज किया है. व्हेन यू रीड दैट
you will come to know. Works contract wala number 3 tha, yes. Haan. Works contract service for construction of immovable property. Matlab, capitalized in books of accounts. So one major input service ITC on which is blocked is input service relating to construction activity like office building, factory building, right? Routine construction related services like repair, maintenance. When expenses are capitalized in the books of accounts. So this is the crux. मैंने आपको बार-बार बताया था कि ये सब आपको short-short point में note कर लेना है. Capitalization as per accounting standard and general accepted accounting principles के हिसाब से देखेंगे. So since it is debited to PL, ITC is available. ये block credit का list में नहीं आ रहा है. ओके, 4 लाख का कैपिटल गुड्स है और 12% जीएसटी के हिसाब से 4,48,000 हो रहा है. क्योंकि टैक्स 48 है तो मैंने क्या किया, इसका पूरा 10% मतलब इन टैक्स अमाउंट को मैंने कॉस्ट में ऐड कर दिया. अगर मैं 4 लाख का डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहा होता तो इसका मेरे को क्रेडिट मिल जाता, बट मैंने 448 पे डेप्रिसिएशन क्लेम किया है तो आईटीसी कैन नॉट बी क्लेम्ड. ठीक है, नाउ लास्ट इन द मंथ ऑफ सितंबर ऑफ प्रीवियस ईयर
यहाँ पे ऐसा नहीं, अगर मैं इनपुट को डायरेक्टली जॉब वर्क के पास पे भेजूंगा तो भी मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा, ऐसा नहीं है कि आपको रिसीव करना पड़ेगा तभी आपको क्रेडिट मिलेगा, राइट? ये चीज हमने आपको बताया है। राइट तो देखिए इसमें क्या लिखा है, प्रिंसिपल इज अलाउड टू टेक क्रेडिट राइट तो ये हम लोग पढ़ेंगे सेक्शन 19, अभी हम लोग डील नहीं किया है तो दिस पार्ट, ये 1 ईयर वाला क्राइटेरिया हम लोग उसमें होगा कि 1 साल तक के अंदर अंदर आपको वो इनपुट रिसीव हो जाना चाहिए जॉब वर्क वाले से। तो यहाँ पे देखो 25th of September लास्ट ईयर को मैंने भेजा और 30 अप्रैल, तो अभी 1 साल कहाँ हुआ है, तो वैलिड है। That we are going to study section 19 after some point of time. Now we will do this one. Illustration 3. I am engaged in taxable supply of goods. ठीक है, मैंने डेप्रिसिएशन क्लेम किया है फुल वैल्यू पे, नो ITC, खत्म बात। अभी जनवरी मंथ का बात हो रहा है, जब तक गुड्स रिसीव नहीं होगा तब तक क्रेडिट क्लेम नहीं ले सकते। नो ITC इन द मंथ ऑफ जनवरी, वी आर टॉकिंग फॉर द मंथ ऑफ जनवरी, दे हैव टोल्ड यू फॉर द मंथ ऑफ जनवरी, बोला ना कंडीशन है, यू मस्ट बी इन पोजीशन ऑफ इनवॉइस एंड रिसीप्ट ऑफ गुड्स, राइट? सिंस द गुड्स आर नॉट येट रिसीव, तो उसका आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। अगर आप कोई भी गाड़ी खरीदते हैं मोटर व्हीकल तो उसका आपको क्रेडिट ब्लॉक्ड है, बट वहां पे एक्सेप्शन है, इफ द कार इज यूज फॉर फर्दर सप्लाई ऑफ कार, राइट? तो उस केस में आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट इज नॉट ब्लॉक्ड, लेकिन अगर कोई भी गाड़ी आपका एक्सीडेंट हो जाता है तो कोई भी रीजन के कारण, सो उसका ब्लॉक हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूं, लेट मी अगेन टेक यू टू दैट, बिकॉज जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड कि ये सब चीज आपको सेल्फ रीड का है। ओके,
ना देखो कार आपने जो यहां पे क्या लिखा है, क्रेडिट इज अलाउड फॉर मेकिंग फर्दर सप्लाई ऑफ सच व्हीकल, ठीक है। ओके, नाउ डिस्ट्रक्शन वाला भी मैं आपको दिखा देता हूं। Just go through these. For use of its employees, blocked है। मैंने गाड़ी खरीदा बेचने के लिए, ठीक है। यूज करेंगे, अगर आपने गाड़ी खरीदा यूज के लिए तो उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। गाड़ी मैंने बेचने के लिए खरीदा है। इन रेंटिंग आउट कार्स फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर इट इज अलाउड, ऊपर लिखा है। ड्राइविंग स्कूल वाले का भी इज ऑल्सो अलाउड। देखिए फॉर मेकिंग टैक्सेबल सप्लाई ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स, सो यू कैन रीड इट, कि मैं आपको डिस्ट्रक्शन वाला दिखाता हूं। ब्लॉक्स आईटीसी, मैंने टेलीकम्युनिकेशन टावर अगर मैं कंस्ट्रक्शन ऑन ओन अकाउंट कर रहा हूं तो उसका आईटीसी मेरे को नहीं मिलेगा। कंस्ट्रक्शन ऑन हीज ओन अकाउंट नो आईटीसी। राइट, वी टॉक अबाउट इमूवेबल प्रॉपर्टी, वहां पे स्पेसिफिकली मेंशन था
immovable property. ठीक है, जब आप पढ़ेंगे मोटर व्हीकल का आईटीसी तो उसमें ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर में देर इज सम एक्सेप्शंस, लेकिन गुड्स का केस में यू कैन इजीली क्लेम इफ यू आर परचेजिंग मोटर कार फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स टू इट्स कस्टमर्स, तो इसका आईटीसी आपको मिल जाएगा. आईटीसी अवेलेबल. तो इस टाइप से आपको जो मैं एक्सप्लेनेशन दिया हूं ये भी आपको एग्जाम में देना पड़ेगा. मस्ट सपोर्ट योर आंसर विथ एक्सप्लेनेशन. ये पूरा समरी बनाया हुआ है. पूरा पढ़ने के बाद ही आपको ये चीज पूरा डिटेल में समझ में आएगा. हर एक प्रोविजंस दे हैव एक्सप्लेन्ड. नाउ ब्लॉक क्रेडिट, सो यू कैन स्टडी फ्रॉम हियर एज वेल. Okay, so we will be doing few more problems. Just kindly do question number 6. ठीक है, तो ये प्रोविजन हम लोग डिस्कस ऑलरेडी कर चुका है. क्या बोला है, अ रजिस्टर्ड सप्लायर ऑफ टैक्सेबल गुड्स सप्लाई गुड्स
valued at टू लाख 24,000, 12% है CGST SGST. Under forward charge on 15th August, for which tax invoice was also issued on the same date. Input were received by Mohan on 15th August. ठीक है, तो मैं August का return September में लगाऊंगा, 3B. तो इस पे मैंने ये 24,000 का credit ले लिया है. अभी मैंने consideration pay नहीं किया. ठीक है, नाउ व्हाट आर द फोर कंडीशंस? उसमें कंडीशंस में क्या है? इनवॉइस, देन रिसीप्ट, देन वी हैव सप्लायर हैज पेड द इनपुट टैक्स, सप्लायर हैज पेड द इनपुट टैक्स एंड रिटर्न फाइल्ड. यहां पे इन चारों कंडीशन में कहीं पर भी ये चीज लिखा हुआ है कि अगर रेसिपिएंट कंसिडरेशन नहीं दे तो? बिकॉज वो प्री रिक्विजिट नहीं है, वो बाद में है. अगर आप विद इन 180 डेज नहीं देंगे तो आप जितना क्रेडिट लिए वो आपका रिवर्स हो जाएगा. ट्राई टू अंडरस्टैंड. तो राइट द आंसर, मैं लिखवा रहा हूं. Mohan Limited is eligible to claim input tax credit Mohan Limited is eligible to claim input tax credit if the following four conditions are satisfied. Right? So you can write these four conditions. So Mohan Limited can claim input tax credit if the following four conditions are satisfied. Next para. Payment of consideration along with tax is not a prerequisite. Is not a prerequisite for claiming ITC. Full stop. Further, it is to be noted that if Mohan Limited fails to pay consideration within 180 days from the date of invoice, then such ITC claimed will be added to the output tax liability. And Mohan Limited will also be required to pay
interest at the rate 18% per annum from the date of availing credit till it is added to output tax liability. Till it is added to output tax liability. ठीक है, अभी क्या होता है, अगर वो बाद में 180 दिन के बाद में कंसिडरेशन पे किया तो उसमें मैंने आपको बताया था विदाउट एनी टाइम लिमिट वो उस समय क्लेम कर सकता है. सो 18th मार्च का जब वो GSTR 3B फाइल करेगा तो उस समय अगेन ही कैन गेट क्रेडिट ऑफ 24,000. ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन करिए. मैं आगरा का एक डीलर हूँ, मेरा मैन्युफैक्चर ऑफ टैक्सेबल गुड्स में हूँ. ठीक है, गुड्स वैल्यूड एट 10,50,000, गुड्स वैल्यूड एट 10,50,000, वे सप्लाइड बाय द कंपनी टू फ्रेश बाइट प्राइवेट लिमिटेड लोकेटेड एट फिरोजाबाद विदाउट द कवर ऑफ एन इनवॉइस विद अ फ्रॉडुलेंट इंटेंट. Since the company evaded tax by not issuing invoice for the supply, a show cause notice was issued by the proper officer requiring the company to pay tax at the rate of 12% and applicable interest and penalty. The company paid the tax and interest penalty after the order was issued. So, क्या आप इसका ITC ले सकते हैं? नहीं, blocked. Credit में आएगा ये. बता दिया है मैंने. अगर आप कोई भी फ्रॉडुलेंट इंटेंट के कारण अगर आप टैक्स नहीं पे करते, बाद में आप पे शो कॉज नोटिस इशू होता है, राइट, एंड देन यू पे, तो उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा. राइट डाउन. Tax paid in pursuance of any order issued on account of fraud cannot be availed as ITC. By a registered person cannot be claimed as ITC by a registered person ठीक है ओके क्वेश्चन 11.
with the help of information given below in respect of a manufacturer for the month of September, compute the ITC credited to the electronic credit ledger for the month, and also compute the amount of ITC to be added to the output tax liability for the month of September. ठीक है, ओके, मैंने आपको ऑलरेडी कैलकुलेशन बताया है. आउटवर्ड सप्लाई ऑफ टैक्सेबल गुड्स है 70, एग्जेम्प्टेड सप्लाई है 40, तो ये हो गया ई, राइट, एंड दिस इज एफ, सो 4/11. Right? Capital goods used exclusively for taxable outward supply. ITC available. Right? ITC not available. Right? और ये है TC. Common वाला. Is that fine? Please kindly do it. तो जो इसका तो इलेक्ट्रॉनिक लेजर में क्रेडिट होता ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक लेजर में ये वाला ई सी आर एल, तो इलेक्ट्रॉनिक लेजर में 6,200 क्रेडिट होगा. तो पहले हम लोगों को टीएम निकालना पड़ेगा. चार हजार दो सौ बाई साठ, दैट इज 70. अब इस 70 में पहले अपने को टीई निकालना है. तो टी आएगा 4/11 इंटू 70.
Is that fine? I guess things are very clear. कॉमन वाला को टीसी बोलते हैं, प्लीज काइंडली सी दिस.